गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स सकाल गुरुत्वपूर्ण खबर में पुणी थे आपण को स्वागत करछि मोजिता फ्रेंड्स प्रत्येक दिन भली बहुत गुड़े बचा बचा खबर सहित जहाँकि योजना नियुक्ति नुआ नुआ बड़ बड़ घोषणा सहित राजनीति भली गुरुत्वपूर्ण यह खबर भितर रही महामारी केते आक्रांत केउ जिलू केते सुस्थ होती संपूर्ण खबर आम यह भिडियो मध्यम रही तेणु आपण मैंने 2 मिनिट अधिक समय दे यह भिडियो को शेष पर्यंत देखंतु एवं आज दिन खबर जानापी आपन को कौन भिडियो किंबा न्यूज पेपर देखा पड़ोनी से चलतु डेरी नक भिडियो पर नजर पकईवा नजर पकड़ा पूर्व जदि आम चैनल नुआ हो भिडियो देखुं तो तले दिखाई नाली रंगर सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर पाखे घंटी चिन्ह को देवे ऑल नोटिफिकेशन दबाई दिंतु कारण प्रतिदिन एमती लाटेस्ट अपडेट हेल्पफुल भिडियो सर्वप्रथम पाइबापी आम सह जोड़ हो रही था जहाद्वारा आम जब नुआ भिडियो आणव आपण पाखे पहुँच सर्वप्रथमे। नंबर 1 सरकारी चाकरी पाई सर्वोच्च बयस सीमा 32 रु 42 को वृद्धि। आम ओडिशा रे सरकारी चाकरी पाई सर्वोच्च बयस सीमा 32 वर्ष रु 42 वर्ष को वृद्धि करने बहुत दिन दाबी तेज छात्र छात्री मैंने विभिन्न प्रकार फोरम एवं गणमाध्यम सहयोग में दाबी को सरकार को आगे उपस्थापना कर आसुचंदी दीर्घ वर्ष हेब। तेज देश में अधिकांश राज्य में सरकारी चाकरी पाई सर्वोच्च बयस सीमा 42 वर्ष एवरकि ताठार अधिक रही जहाँ आंध्र प्रदेश में 44 वर्ष, हरियाणा में 42 वर्ष, उत्तराखंड में 42 वर्ष, तेलंगाना में 44 वर्ष और गोवा में 45 वर्ष रही। जो आम राज्यर मेधावी माने अन्य राज्यर पब्लिक सर्विस कमिशन स्टाफ सिलेक्शन कमिशन द्वारा परिचालित विभिन्न परीक्षा में कृतकार्य होती हेले आम राज्यर सरकारी चाकरी पर सर्वोच्च बयस सीमा मात्र 32 वर्ष थिबारो एही बोली अनेक मेधावी उपकृत सुजोग वंचित होती एवं उच्चशिक्षा पर से मात्र थरे कि 2 थर सुजोग मिलूँ परीक्षा देवाई एवं निकट में सरकारी महाविश्वविद्यालय डिग्री उपाध्यक्ष मानकर नियुक्ति में सरकार सर्वोच्च बयस सीमा 33 वर्ष रु 48 वर्ष को वृद्धि कर। नंबर 2 मास्क न पिंधिले मिलबनी सरकारी सुविधा सुजोग। महामारी भाइरस को नहीं समस्त चिंतार थिला बेले सरकार यह विभिन्न बड़ बड़ पदक्षेप मान ग्रहण करते तेज महामारी संक्रमण रोकने बांग्लादेश सरकार नुआ आईन प्रणयन करणी मास्क न पिंधिले लोक कौन सरकारी सुविधा सुजोग मिलबनी बोली सरकार पक्ष घोषणा कर तेबे एने प्रधानमंत्री शेख हसीना अध्यक्षतार अनुष्ठित होता कैबिनेट बैठक में एभली निष्पत्ति ग्रहण कर। नंबर 3 संकट भितर केंद्र सरकार बड़ घोषणा ऋण मोरिटोरियम को नहीं आसला एवं बड़ खबर। तेबे तालाबंद समय जदि आप मोरिटोरियम लाभ उठाई ना तेबे आपण आपणकर ईएमआई प्रतिटी किस्ती को सठिक समय परिशोध करूँ तेबे एथि आपण को बैंक तरफ कैशबैक मिल तेबे मोरिटोरियम अवधि भितर ऋण उपर आदाय कर सुध को ऋण ग्रहीता खाता को फटाइबा केंद्र सरकार पक्षर निष्पत्ति निया बेले एने अर्थ मंत्रालय निर्देशनामा जारी करिछि। तेबे महामारी मुकाबला मार्च 25 तारिख में देशव्यापी लॉकडाउन घोषणा कर जो कारण रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया पक्षर 1 मार्च रु 31 अगस्त जाए 3 मास जाए ऋण आदाय स्थगित सुविधा प्रदान करथिला परे मे 22 तारिख यह आउ 3 मास अर्थात अगस्त 31 तारिख पर्यंत वृद्धि कराइतिला एवं ए प्रश्न उठुछि कि ऋण ग्रहीता लॉकडाउन भली कठिन परिस्थिति ऋण परिशोध करबा तांको एक प्रकार अन्याय होइतिला। तेबे जहाको ने सरकार एवं स्पष्ट करी जो कौन ऋण ग्रहीता मोरिटोरियम लाभ उठाई ना किंबा ईएमआई समस्त किस्ती को सठिक समय भरी तेबे बैंक तरफ संपृक्त व्यक्ति को कैशबैक मिलियो बोली सूचना रही। नंबर 4 केंद्र मंत्री प्रताप षडंगी बड़ बयान समस्त को निःशुल्क मिल महामारी टीका। देश में समस्त नागरिक को मिल मागणा महामारी टीका एने रविवार घोषणा करते केंद्र मंत्री प्रताप षडंगी। तेज प्रताप षडंगी बालेश्वर निर्वाचन प्रचार करुवा बेले गणमाध्यम को प्रतिक्रिया देते एवं से कहते जे केंद्र सरकार देशर समस्त नागरिक को मागणा महामारी टीका देवे एवं बीजेपी बिहार विजय हेले लोक मागणा महामारी टीका देवाई कही जहाँपर महामारी टीका को नहीं राजनीति आरंभ हो जाइथिला। तेबे सेहीपरि ओडिशा रे मध्य महामारी टीका को नहीं राजनीति देखा देछि एवं बालेश्वर उपनिर्वाचन समय रे राज्य सरकार को खाद्य जोगाण मंत्री रणेंद्र प्रताप स्वयं ओडिशा रे मागणा महामारी टीका मिलिब ना नहीं से नहीं 2 मंत्री केंद्र मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और प्रताप षडंगी को प्रश्न पचारि। नंबर 5 आसिला एलआईसी धारी बहुत बड़ खुशी खबर। रिटायरमेंट पर पेंशन सुविधा पाई जीवन बीमा निगम एलआईसी निकट में एक नुआ स्कीम आरंभ करिछि। तेबे न्यू जीवन शांति डिफॉल्ट इन्यूटी प्लान लॉन्च करथिबा बेले एथिरे नॉन लिंकन नॉन
पार्टिसिपेंट व्यक्तिगत एकक प्रीमियम डिफल्ट यूनिटी प्लान रही। तेज नुआ जीवन शांति पॉलिसी आरंभ में सुलभ दर में ग्यारंटी पॉलिसी दिज्व एलआईसी तरफ जारी होता एक बयान कहुई। तेज एलआईसी नुआ पॉलिसी रे दुई प्रकार प्लान रही। नंबर 1 यही प्लान अनुଯାୟୀ डिफरमेंट अवधि पर एनुटी भरण से व्यक्ति को जीवन सारा मिल। नंबर 2 जदि एनुटी पाउथिबा व्यक्ति दुर्भाग्यजनक मृत्यु हो जाए तेबे तांको नॉमिनी को यार भरण दिज्व। नंबर 6 प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्मृति योजना आज 10:30 प्रधानमंत्री कार्यक्रम। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री स्मृति योजनार हिताधिकारी जोगाजोग करेंगे बोली प्रधानमंत्री कार्यालय तरफ सूचना प्रदान कर। तेज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग माध्यम सकाल 10:30 मोदी यह कार्यक्रम में जोगाजोग करेंगे एवं यह कार्यक्रम में उत्तर प्रदेश हिताधिकारी उपकृत हेबे। यही अवसर में उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ उपस्थित रहिबे। नंबर 7 पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना यही सब जिले में वज्रपात सह वर्षार आशंका। भुवनेश्वर तो आंचलिक विज्ञान केन्द्र पक्षर आज ओडिशार प्राय 3टी जिले में वर्षा सह घड़घड़ीर संभावना रही आंचलिक विज्ञान केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान कर। तेबे पाणीपाग विभाग सत्यतम बुलेटिन अनुଯାୟୀ गजपति रायगड़ा और कोरापुट आदि जिलार गोटे कि 2टी स्थान में मध्यम धरणर वर्षा सह वज्रपात होबार संभावना रही एने आंचलिक विज्ञान केन्द्र पक्षर यह सब जिला को सतर्क सूचना जारी कर। नंबर 8 राज्य में पुणी 14 जनक महामारी मृत्यु। राज्य दुख खबर राज्य में पुणी 24 घंटा मध्य पुणी 14 जनक महामारी मृत्यु घटी जहाँफल राज्य में मोट मृत्यु संख्या एवं 1259 को वृद्धि पाई। एने राज्य सूचना और लोकसंपर्क विभाग पक्षर सूचना प्रदान कर। तेबे 14 मृतकों मध्य 3 जन महिला रही बेले 11 जन पुरुष रही एवं खोर्धा जिलार 3 जन रही बेले केन्दुझर मयूरभंज नुआपड़ा सुंदरगढ़ जिलार 2 जन लेखा प्राण होती। सेहीपरि बरगड़ गंजाम एवं संबलपुर जिलार जड़े लेखा प्राण होता जमापड़ी। नंबर 9 केन्द्रर हस्तक्षेप पर कमिला प्याज दर। बढ़ुवा प्याज दर उपर लगी ब्रेक। तेज केन्द्र सरकार पदक्षेप पर दिल्ली मुंबई एवं चेन्नई भली प्रमुख बजार में प्याज होलसेल मूल्य किलोग्राम पिछा 10 टंका कमी एवं आकाशछुआ मूल्य को दृष्टि रखी प्याज स्टक उपरे सरकार सर्वाधिक सीमा स्थिर कर। यह व्यतीत रप्तानी उपर प्रतिबंधक लगेवा सहित आमदानी वृद्धि पाई मध्य पदक्षेप नहीं केन्द्र। तेबे यार प्रभाव ओडिशा रे पकाउछि कि ना स्पष्ट होई नाही। तेबे शनिवार दिन प्याज दर वृद्धि नहीं जोगाण मंत्री रणेन्द्र प्रताप स्वाई कहिथिले जे आहरी मासे 2 मास प्याज दर बेकाबू हेबो एवं प्याज दर पई केन्द्र को दायी करथिले जोगाण मंत्री एवं केन्द्र सरकार अत्यावश्यक द्रव्यरू प्याज को बाद दैछंती। नंबर 10 नवेम्बर आसिबा ऑक्सफोर्ड महामारी टीका प्रस्तुत रहिबाकू हॉस्पिटल को निर्देश। ऑक्सफोर्ड पक्षर तैयारी करा महामारी टीका को भल खबर सामना को आसी। तेबे ऑक्सफोर्ड प्रस्तुत करुवा महामारी टीका आसंता मासरू ब्रिटेन में उपलब्ध हेबो एवं खास यही कारण पाई सरकार पक्षर लोक को टीका देवा को प्रस्तुति आरंभ कर लंडन थिबा एक बड़ हॉस्पिटल अधिकारी को सरकार पक्षर टीकाकरण पाई प्रस्तुत रहिबाकू निर्देश मध्य दिया एवं दि सन रे प्रकाशित खबर अनुଯାୟୀ ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय और आस्ट्राजेनिका पक्षर प्रस्तुत महामारी टीका नवेम्बर मासरे बजार को आसीबो एवं नवेम्बर 2 तारिख रे कोनोसी भी मुहूर्त रे लोकन को टीकाकरण पाई सरकार अनुमति दे पारंती। एथिबे उक हॉस्पिटल कर्मचारी को प्रस्तुत रहिबाकू निर्देश दिया। नंबर 11 सम हॉस्पिटल खूब शीघ्र आरंभ हेबो कोवैक्सीन तृतीय पर्याय मानव परीक्षण। महामारी मुकाबला निमंते महामारी वैक्सीन कोवैक्सीन तृतीय पर्याय मानव परीक्षण खूब शीघ्र स्थानीय इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस एंड सम हॉस्पिटल आरंभ हेबो। तेबे ही स्वदेशी टीका को भारत बायोटेक एवं इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च मिलित भाव प्रस्तुत करुवा बेले यह तृतीय पर्याय मानव परीक्षण निमंते सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन पक्षर स्वीकृति मिली एवं यह पूर्व द्वितीय पर्याय मानव परीक्षण प्रक्रिया सुरक्षित भाव शेष हो सारी एवं यही प्रक्रिया रे अनेक संख्यार स्वेच्छासेवी शरीर में नूतन टीकार परीक्षण करा। नंबर 12 पर्यटकों आसला खुशी खबर। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी ठारू साबरमती नदी पर्यंत आरंभ हेबा सीप्लेन सेवा। 31 अक्टोबर में गुजरात एक नूतन उपहार पाइबाकू जाउछि। तेबे अहमदाबाद स्थित साबरमती नदी कूल एवं स्टैच्यू ऑफ यूनिटी मध्य एक सीप्लेन सेवा आरंभ हेबाकू जाउछि जहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 31 अक्टोबर आरंभ करेंगे। तेबे राष्ट्रीय एकता दिवस अवसर में प्रधानमंत्री गुजरात में रहिबे
ଏବଂ ଏହି ସମୟରେ ଷ୍ଟାଚ୍ୟୁ ଅଫ୍ ୟୁନିଟିରୁ ସିପ୍ଲେନ୍ ସେବାରୁ ସେ ସାବରମତୀ ନଦୀ କୂଳକୁ ଯାତ୍ରା କରିବେ ଏବଂ ଏହା ଦେଶର ପ୍ରଥମ ସିପ୍ଲେନ୍ ସେବା ହେବ ଏବଂ ଅକ୍ଟୋବର 31ରୁ 19 ସିଟ୍ ବିଶିଷ୍ଟ ସିପ୍ଲେନ୍ ପ୍ରତିଦିନ 4ଟି ଉଡ଼ିବ ଏବଂ ଏହାର ଭଡ଼ା ପ୍ରତ୍ୟେକ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କ ପାଇଁ 4,800 ଟଙ୍କା ରଖାଯାଇଛି। ନମ୍ବର 13 ଆସିଲା ଏବେ ସମସ୍ତ ଗରିବ ପ୍ରବାସୀଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର। ଏବେ ଆସିଲା ଗରିବ ପ୍ରବାସୀଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର, ଯାହାକି ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଏବେ ମଧ୍ୟ ରାସନ କାର୍ଡ଼ ନାହିଁ କିମ୍ବା ଯୋଗ୍ୟ ହିତାଧିକାରୀ ଅଛନ୍ତି, ଏବେ ସୁଦ୍ଧା ଆବେଦନ କରିନାହାନ୍ତି କିମ୍ବା ରାସନ କାର୍ଡ଼ ପାଇବା ପାଇଁ କିମ୍ବା ପାଇନାହାନ୍ତି, ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ଏବେ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ, ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର ଆସିଯାଇଛି। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଯେଉଁମାନେ ଏହି ରାସନ କାର୍ଡ଼ ଆବେଦନ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ତେବେ ଆପଣମାନେ ଏବେ ଆପଣଙ୍କ ନିଜ ମୋବାଇଲରେ ମଧ୍ୟ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ ଏବଂ ଆପଣ www.voteodisha.in କୁ ଯାଇ ଆପଣ ଏଥିରେ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ ଏବଂ ଏଥିରେ ଯେତେ ବି ତୃତୀୟ ଶ୍ରେଣୀର ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କୁ ଏଥିରେ ସାମିଲ କରିବା ପାଇଁ ସରକାର ଅଣ୍ଟା ଭିଡ଼ିଛନ୍ତି କିମ୍ବା ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖିଛନ୍ତି, ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛୁ କି ଆପଣମାନେ ଯଦି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏ ରାସନ କାର୍ଡ଼ ଆବେଦନ କରିନାହାନ୍ତି, ତେବେ ଆପଣମାନେ ଏଥିରେ ରାସନ କାର୍ଡ଼ ଶୀଘ୍ର ଆବେଦନ କରନ୍ତୁ। ନମ୍ବର 14 ରାଜ୍ୟରେ ପୁଣି 24 ଘଣ୍ଟା ମଧ୍ୟରେ 1,480 ଜଣ ନୂଆ ଆକ୍ରାନ୍ତ ଚିହ୍ନଟ। ରାଜ୍ୟରେ ପୁଣି 24 ଘଣ୍ଟା ମଧ୍ୟରେ 1,480 ଜଣ ନୂଆ ଆକ୍ରାନ୍ତ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଛନ୍ତି। ତେବେ ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କ୍ୱାରେଣ୍ଟାଇନ୍ ସେଣ୍ଟରରେ 858 ଜଣ ରହିଥିବା ବେଳେ ସ୍ଥାନୀୟ ସଂସ୍ପର୍ଶରେ ଆସି 622 ଜଣ ନୂଆ ଆକ୍ରାନ୍ତ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଛନ୍ତି। ଫଳରେ ରାଜ୍ୟରେ ମୋଟ ଆକ୍ରାନ୍ତ ସଂଖ୍ୟା ଏବେ 2,82,695କୁ ବୃଦ୍ଧି ପାଇଛି ଏବଂ ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ 17,281 ଜଣ ବର୍ତ୍ତମାନ ଚିକିତ୍ସିତ ହେଉଛନ୍ତି। ତେବେ 1,480 ନୂଆ ସଂକ୍ରମିତଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ ଅନୁଗୁଳରେ 141 ଜଣ, ବାଲେଶ୍ୱରରେ 84 ଜଣ, ବରଗଡ଼ରୁ 49 ଜଣ, ଭଦ୍ରକରୁ 24 ଜଣ, ବଲାଙ୍ଗୀରରୁ 44 ଜଣ, ବୌଦ୍ଧ ଜିଲ୍ଲାରୁ 12 ଜଣ, କଟକରୁ 106 ଜଣ, ଦେବଗଡ଼ରୁ 11 ଜଣ, ଢେଙ୍କାନାଳରୁ 25 ଜଣ, ଗଜପତିରୁ 6 ଜଣ, ଗଞ୍ଜାମରୁ 20 ଜଣ, ଜଗତସିଂହପୁର ଜିଲ୍ଲାରୁ 72 ଜଣ, ଯାଜପୁର ଜିଲ୍ଲାରୁ 56 ଜଣ, ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାରୁ 50 ଜଣ, କଳାହାଣ୍ଡି ଜିଲ୍ଲାରୁ 24 ଜଣ, କନ୍ଧମାଳ ଜିଲ୍ଲାରୁ 7 ଜଣ, କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାରୁ 51 ଜଣ, କେନ୍ଦୁଝର ଜିଲ୍ଲାରୁ 87 ଜଣ, ଖୋର୍ଦ୍ଧା ଜିଲ୍ଲାରୁ 110 ଜଣ, କୋରାପୁଟ ଜିଲ୍ଲାରୁ 39 ଜଣ, ମାଲକାନଗିରି ଜିଲ୍ଲାରୁ 23 ଜଣ, ମୟୂରଭଞ୍ଜ ଜିଲ୍ଲାରୁ 113 ଜଣ, ନବରଙ୍ଗପୁର ଜିଲ୍ଲାରୁ 40 ଜଣ, ନୟାଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାରୁ 28 ଜଣ, ନୂଆପଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାରୁ 44 ଜଣ, ପୁରୀ ଜିଲ୍ଲାରୁ 47 ଜଣ, ରାୟଗଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାରୁ 8 ଜଣ, ସମ୍ବଲପୁର ଜିଲ୍ଲାରୁ 29 ଜଣ, ସୋନପୁର ଜିଲ୍ଲାରୁ 14 ଜଣ, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାରୁ 90 ଜଣ ରହିଛନ୍ତି। ନମ୍ବର 15 ମଙ୍ଗଳ ଗ୍ରହକୁ ଗୋଟିଏ ଦିନରେ ଉଡ଼ିବ 3ଟି ଫ୍ଲାଇଟ୍। ଆମେରିକୀୟ କମ୍ପାନୀ SpaceX ମଙ୍ଗଳ ଗ୍ରହରେ ମନୁଷ୍ୟର ବସତି ସ୍ଥାପନ ଯୋଜନା ବିଷୟରେ ନୂତନ ଯୋଜନା ଜାରି କରିଛନ୍ତି। ତେବେ SpaceX କମ୍ପାନୀର CEO ଏକ ସାକ୍ଷାତକାରରେ କହିଛନ୍ତି ଯେ ମଙ୍ଗଳ ଗ୍ରହରେ ମନୁଷ୍ୟର ବସତି ସ୍ଥାପନ ପାଇଁ ଷ୍ଟାରଲିଙ୍କ୍ ସାଟେଲାଇଟ୍ ଏକ ପ୍ରମୁଖ ଭୂମିକା ଗ୍ରହଣ କରିବା ବୋଲି ସେ କହିଛନ୍ତି ଏବଂ ଷ୍ଟାରଲିଙ୍କ୍ ସାଟେଲାଇଟ୍ ମାଧ୍ୟମରେ କମ୍ପାନୀ ପୃଥିବୀ ତଥା ମଙ୍ଗଳ ଗ୍ରହରେ ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ପ୍ରବେଶ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛି ଏବଂ SpaceX କହିଛି ଯେ ଏହି ଉପଗ୍ରହ ଉଭୟ ଗ୍ରହର ଲୋକଙ୍କୁ ସଂଯୋଗ କରିବା ପାଇଁ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା ବୋଲି ସେ କହିଛନ୍ତି। ନମ୍ବର 16 ଆସିଲା କାଲିଆ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। ଏବେ ବି ଆସିଲା କାଲିଆ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ଆଉ ଏକ ବଡ଼ ଖବର। ତେବେ ଦେଖନ୍ତୁ, ଏହି କାଲିଆ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ବିରୋଧୀ ଦଳର ପ୍ରମୁଖ ନେତାମାନେ ଅନେକ ପ୍ରକାରର ଗାଳି ସହିତ ସରକାରଙ୍କୁ ଅଭିଯୋଗ କରୁଛନ୍ତି କି ଯାହାକି ସରକାର ଭୋଟ ପାଇବା ପାଇଁ ସରକାର ଗତ ବର୍ଷ କାଲିଆ ଟଙ୍କା ଦେଇଥିଲେ ବୋଲି ସେମାନେ ସରକାରଙ୍କୁ ଅଭିଯୋଗ କରୁଛନ୍ତି। ତେବେ ଏହି କାଲିଆ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ କୃଷିମନ୍ତ୍ରୀ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କହିଛନ୍ତି ଯେ ଏହି ମହାମାରୀର ଆର୍ଥିକ ସଂକଟରେ ସମସ୍ତ ପ୍ରକାରର ଅର୍ଥନୀତି ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିଥିବାରୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଏଥିରେ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ଦେବା ଆମ ପକ୍ଷେ ସମ୍ଭବ ହୋଇପାରୁନାହିଁ ବୋଲି କୃଷିମନ୍ତ୍ରୀ କହିଛନ୍ତି, ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। ଏବଂ ଆଉ ମଧ୍ୟ କହିଛନ୍ତି ଯେ ଏହି ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ପୁଣି ସମସ୍ତ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କୁ ପୁଣି କିମ୍ବା 32 ଲକ୍ଷ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କୁ ପୁଣି ଏଥିରେ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ଦିଆଯିବାର ଯୋଜନା ରହିଛି ବୋଲି ପ୍ରତିକ୍ରିୟାରେ କହିଛନ୍ତି, ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର।